क्या आप जानते हैं, यह सोचने में ही डरावना लगता है कि आप एक ऐसी जगह पर हों जहाँ पर केवल कांच की बारिश होती हो। हर तरफ केवल और केवल कांच। हमारे ब्रह्मांड में एक ऐसी ही ग्रह है। ये ग्रह हमारी धरती से 63 लाइट ईयर दूर है। इस ग्रह पर हवाओं की रफ्तार 8,700 किलोमीटर प्रति घंटे तक पहुँच सकती है। ये धरती पर बहने वाली हवाओं की रफ्तार से 20 गुना ज़्यादा तेज़ है। इस ग्रह पर कांच की बारिश का रहस्य है इसका सिलिका से बना एटमॉस्फेयर। सिलिका एक कांच जैसा ही पदार्थ होता है। इस ग्रह के एटमॉस्फेयर में इसी सिलिका के बादल बनते हैं, और जब ये बरसते हैं तो ये सिलिका ठंडा होकर कांच की शक्ल में गिरता है।